હાલમાં ચાલી રહેલ ગણેશ મહોત્સવને લઈ કરજણ નગરમાં વિવિધ મંડળો તેમજ ભક્તો દ્વારા પોતાના ઘરે વિઘ્નહર્તાની સ્થાપના કરવામાં આવી છે ઘણા સમયથી તહેવારોમાં પણ લોકોમાં પર્યાવરણની જાગૃતતા જોવા મળી રહી છે ત્યારે કરજનનગર નવા બજાર વિસ્તારમાં ધર્મનગર સોસાયટીમાં ક્ષત્રિય પરિવારના ઘરે પુત્રવધુએ પોતાના હાથથી માટીમાંથી બનાવેલ ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણેશજીની સ્થાપના કરી છે પુત્રવધુ એવા હનીશાસિંહ પોતે મુંબઈમાં મોટા થયા છે ત્યાં તેઓએ ગણેશ તહેવારોમાં પીઓપીની મૂર્તિઓનું વિસર્જન બાદની સ્થિતિ જોઈ છે જેને લઈ પોતે માટીના ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણપતિ બનાવી લોકોને પર્યાવરણનું જતન ધાર્મિકતામાં કેવી રીતે કરી શકાય તેનું ઉમદું ઉદાહરણ પૂરું પાડ્યું છે पली बड़ी है मुंबई में आपने गणेश महोत्सव देखा है जी इको फैमिली की सोच कहाँ से आपके अंदर आई जय माता जी मेरा नाम मनीषा सिंह जी चेरुद सिंह जी परियार है ये सोच मेरे लगभग मेरे दिमाग में आठ से सात साल पहले आई थी क्योंकि मुंबई में मैंने गणेश उत्सव को अच्छी तरह मनाते हुए बड़ी तरह मनाते हुए देखा है बचपन से तो मेरी हमेशा से चाह रहती थी कि हम भी हमारे घर पे गणेश जी को लेके आए उनकी पूजा विधि करें आराधना करें तो मैं मेरी मम्मा से बहुत बार ऐसे जिद करती थी कि हम मम्मा घर पर गणपति क्यों नहीं लाते हैं हम घर पे गणपति कब लाएंगे तो उनका एक ही कहना होता था कि अगर घर पे गणपति आएंगे तो वो घर पर ही विसर्जन हो या इको फ्रेंडली हो तो ही आएंगे क्योंकि जब भी हमने देखा है तो बड़े बड़े जो पी पी की मूर्ति बनाते हैं जो पांडालों में रखी जाती है तो जब उनका विसर्जन होता है तो वो अच्छे से मिट्टी में मिलते नहीं हैं और उनके किसी का धड़ किसी का सर कभी पाओ में आते हैं कभी वैसे के वैसे हमें वापस से घर के अगले दिन दो दिन बाद तक दिखते भी हैं तो वो देख के हमें दुख होता है कि हमारे भगवान जिनके आराधना करते पूजा करते हैं वो हमारे ही पैरों में आ रहे हैं इसीलिए सोच हमारे लगभग मेरी मम्मी की वजह से मेरे दिमाग में आई कि नहीं हमें इको फ्रेंडली गणपति बनाने चाहिए ये आप कहाँ से लाए और कितने दिन हुए तैयारी करने में आपको ये मिट्टी, साधु मिट्टी है इसको बनाने इन गणपति को बनाने के लिए मुझे लगभग पाँच से सात दिन लगे अच्छे से टाइम दे और ज्यादा टाइम दे तो चार से आठ दिन भी लग सकते हैं क्या संदेशा देना चाहते हैं इस फेस्टिवल में आप इको फ्रेंडली हमारे गणेश जी साधु मिट्टी के हैं वाटर कलर्स यूज हुए हुए हैं और इनको हम विसर्जन करें तो ये पर्यावरण को कहीं भी नुकसान नहीं करेंगे चाहे हम समुंद्र में करें तालाब में करें या घर में करें तो भी ये हमेशा मिट्टी में अच्छे से मिल जाएंगे और किसी भी चीज़ को चाहे वो मछलियाँ हो या पानी हो किसी को कोई नुकसान नहीं करेंगे और क्षत्रिय धर्म हमारा धर्म है कि हम धर्म की रक्षा करें और लोगों तक अच्छी बातें पहुँचाएँ तो यही मेरा संदेश है